आपके अपने टेक्निकल केडी चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज आपको इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि जो कोम्बा 2800 वोट हेयर ड्राई मशीन होती है उसकी इस वीडियो के अंदर हम अनबॉक्सिंग करेंगे। और तो उसके बारे में मैं आपको कुछ बता देता हूँ। ये हेयर ड्राई मशीन है, मैं फ्लिपकार्ट से मंगाई मैंने कोम्बा 2800 वोट हेयर ड्राई 596 रुपये के अंदर ऑर्डर की थी। और 2 दिन बाद में ये मेरे को रिसीव हुई। तो 2 दिन के अंदर अंदर ही मेरे को मिल चुकी थी। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल टेक्निकल केडी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ये लाल बटन दबाइए और सब्सक्राइब कीजिए। उसके बाद में ये बेल आइकन दबाइए जिससे आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे हैं ये हेयर ड्राइड 2800 वोट मशीन है जो मैं आपको इस वीडियो के अंदर इसकी अनबॉक्सिंग दिखा रहा हूँ। तो ये आप देख रहे हैं कोम्बा 2800 वोट हेयर ड्राई। तो इसकी हम अनबॉक्सिंग करते हैं। यहाँ से ओपन करते हैं इसको यहाँ से खोल लेते हैं हम और ओपन करते हैं। फिर यहाँ आप देख रहे हो ये लिखा हुआ है कोम्बा 2000 वोट 2800 कोम्बा। ये इसके बाहर का लोगो जो इंटरफेस इसका इस प्रकार से। तो हम इसको यहाँ से खोलते हैं। और दोस्तों इसकी 10 दिन की जो रिप्लेसमेंट होती है वो पॉलिसी है, काफ़ी अच्छी पॉलिसी है इसकी। फ्लिपकार्ट से मैंने मंगाया भी 2 दिन पहले ही था, इतनी जल्दी आ भी गया मेरे को पता ही नहीं था। बाहर निकाल लेते हैं इसको यहाँ से। मैंने इसको यहाँ से बाहर निकाल लिया है। अब इसको ओपन करते हैं। किस साइड में इसको ओपन, इस साइड में शायद है। यहाँ से इसको फाड़ते हैं, इसको यहाँ से ओपन करते हैं थोड़ा ऊपर। ये ओपन हो गया है, देखते हैं इसके अंदर क्या होता है। बाहर निकालते हैं। इसके अंदर दोस्तों और कुछ भी है शायद। ये 2 इसके आगे के जो होते हैं और कुछ नहीं है इसके अंदर। इसको बाहर निकालते हैं कवर से। और ये दोस्तों इस प्रकार से आप देख रहे हैं 2000 वाट कोम्बो 2800। ये कुछ चाइनीज़ के अंदर लिखा है प्रोफेशनल। और पीछे से इस टाइप में ये काफ़ी अच्छी लुकिंग है दोस्तों इसकी। ये ऑन ऑफ वाला जो स्विच होता है वो, और इस प्रकार से इसकी ये बटन्स हैं। आगे से आप देख रहे हैं इसका आगे से इंटरफेसेस है। ये इसका प्लग है दोस्तों नीचे ये वाला। और मैं आपको इसको चालू करके भी दिखा देता हूँ आपको। मैंने यहाँ पे इसको प्लग के अंदर लगा दिया और ये स्विच ऑन कर दिया है यहाँ से। और ये वायर लगा दिया है नीचे और ये मेरे हाथ के अंदर। अब इसको यहाँ से ऑन करते हैं हम। इस ब्लैक वाले बटन है ना, यहाँ से ऑन करते हैं। तो इस प्रकार से साउंड कर रहा है हमारे ये इस प्रकार से। तो ऑफ़ कर देते हैं हम यहाँ से। इसको ऑफ़ करने के बाद में इसके जो आगे के स्विच हैं उनको लगा के दिखाता हूँ मैं आपको। ये मैंने आगे का इसका ये वाला लगा दिया है और ये ब्लैक बटन है, इसको हम यहाँ से ऑन करते हैं, ऐसे करते हैं। फिर इस साइड में पूरा करने पर ये और ज़्यादा स्पीड से चलती है। फिर ऐसे करके पीछे की साइड में करने पर ये बंद हो जाती है। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।